अगर मैं कहूं कि छींक रोकना आपकी सेहत के लिए खतरनाक हो सकता है, तो क्या आप यकीन करेंगे? छींकते वक्त हवा 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर निकलती है, लेकिन अगर आप इसे जबरदस्ती रोक लें तो ये ताकत आपके सिर और सीने के अंदर दबाव बना सकती है। इससे कान के पर्दे फट सकते हैं, आंखों की नसें कमजोर हो सकती हैं और यहाँ तक कि ब्रेन हेमरेज का खतरा भी बढ़ जाता है। इसलिए अगली बार छींक आए तो उसे रोकें मत, बल्कि रूमाल या टिश्यू से ढककर छींकें। क्या आपने कभी छींक को जबरदस्ती रोका है? कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं।